तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू चैनल गौरव गेम्स। बस कैसे हो आप सभी? आई होप सब बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे, सेफ होंगे, अपने घर पे होंगे। सो गाइस खेल रहे आज हम, पता नहीं ये कौन है, 2 और 4 नंबर नहीं पता मेरे को। फैक्ट्री में हम उतर रहे हैं लेकिन कोई आ तो रहा नहीं है क्या? चचा दोस्त से मार रहे जब आ जाओ नीचे आ जाओ नीचे आ जाओ। M500 से वन टैप मार दूंगा मैं। मस्त जोक मारा रे, या हंस रे हलकट हंस। ओ भाई भागो भागो भागो। नहीं। भाई रिवाइवल पॉइंट नहीं है यार, कहाँ जाऊं भाई? कहाँ से रिवाइव करूं? केप टाउन जाऊंगा मैं तो। जा रहा भाई, पहले गाड़ी मिल जाए मैं फिर तुरंत चल दूंगा। 4 ग्लू भी है, 3 कॉइन हो गया भाई। देखता हूँ यहाँ पर और कॉइन होगा तो। रॉकी ऑनलाइन आ चुका है, उसको कॉल किया था, वो बोला थोड़ी देर में आऊंगा। इनविटेशन तो मेरे को भेज दिया, बुकिंग में उसका टिक कर रखा हूँ कि कट नहीं पता। कट कर देता हूँ अभी एक बार इसको तो। आ रखा है, ऑनलाइन आ गया है। हम्म, यार कॉइन नहीं है यार इधर। गाड़ी होता है तो गाड़ी होती तो गाड़ी से चल देता। हो गया 4 कॉइन। रुको, यहाँ ऊपर में भी, ऊपर से गाड़ी भी मिल जाएगी क्या? मास इलेक्ट्रिक में कैसे? नहीं, तब कॉइन नहीं था ना, तब कॉइन नहीं था। बंदे तो मास इलेक्ट्रिक में होते ही ना। मैं स्कैनर रखना भूल गया ना, इसलिए मेरे को बंदों का लोकेशन नहीं पता चला। यहाँ पर बंदे थे क्या? यहाँ लूट हो रखी है। चलो ठीक है, ले लूंगा। मेरे को अभी कॉइन ढूंढना है ज्यादा से ज्यादा। हम्म, यहाँ पर बंदे हैं भाई, यहाँ पर लूट हुई है, देखो। नहीं तो यहाँ पर कॉइन मिलता है, बहुत कॉइन मिलता है यहाँ पर। मेडिकेट एक भी नहीं था। जा रहा। सुनो सुनो माइनक्राफ्ट, अगर ना हो सके ना तो तुम ना, यहाँ पर कहीं पर बंदा है। अरे अरे, सॉरी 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 भाई, सॉरी सॉरी।
सॉरी भाई। अरे रुको। चीटिंग करता है तू। अरे नहीं ध्यान रहा ना, मेरे को लगा कि चीटिंग कहीं और चीटिंग होगा। चीटिंग करता है तू। तुमको पता कैसे चला कि ऊपर बंदा है? लोकेशन है। अरे नहीं, मेरे को लगा था कि तुम्हारे ऊपर आएगा, लेकिन तुमने तुरंत रिवाइव कर दिया। तुमने बंदा बंदा बोला, मैंने तुरंत रिवाइव कर दिया। भाई तू कहीं से भी रिवाइव कर दे भाई, दीपक भाई। देखो माइनक्राफ्ट 10,000 डायमंड देगा पक्का। बताओ। हाँ। ओ भाई। ओ भाई, इसका 99.75 जो यहाँ पर बंदा है। भाई कॉइन मिल गया तो किसी को रिवाइव करे, उसको मार के कॉइन ले ले भाई। गया। ओ भाई। भाई। भाई क्या मारा है उसको? भाई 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 भाई। ओके, बहुत ही ओके। कॉइन ले लो भाई, उनसे कॉइन ले लो। साउंड थोड़ा कम कर लेते हैं। लेफ्ट में भी ले लो, लेफ्ट के दूसरे मिल जाएगा लेफ्ट में। देखो 41 है, अभी 39 हो गए, 40 वापस हो गए। भाई लैंड्री को छोड़ के भाई भाई रिवाइव कर दो। क्या बोला था मुन्ने? रफ्तार जाएंगे। पहले रिवाइव कर दे। नहीं नहीं, पहले रिवाइव कर दो, नहीं तो रैंक माइनस हो जाएगा। ग्लो की जरूरत नहीं है यार, ग्लो की नीड नहीं है, ग्लो की नीड। गाइस जो होना था वही हुआ, गेम क्रैश। अरे क्या हो रहा है ये? सॉरी गाइस, गेम क्रैश हो गया था, स्टॉप हो गया था, तो एक बार रिस्टार्ट कर रहे हम। बहुत बढ़िया, हो जाएगा रिकनेक्ट। गाइस ये गेम ग्लिच भी बहुत है यार, क्रैश हो जाते हैं। इतना बढ़िया रिवाइव होने का आ गया था, कोई ना। ला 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 ला। ओके, लैंड्री मर चुके, माइनक्राफ्ट बचे हैं। कौन उतरा है यहाँ पे? ये क्या हो रहा है गाइस? वो तो पता भी नहीं है ग्लिच। कौन कौन उतरा है। अच्छा ठीक है, हजारों लोग हैं। पीछे नहीं बंदा है। मेरी चोरी हो जाती है, मुझको चोरी नहीं हुई। पेड़ पीछे, पेड़ पीछे गया। तो खत्म। बस आज के लिए इतना ही, मिलते कल एक और मिलते। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। अच्छा लगा कि नहीं, मेरे को कमेंट में जरूर
ज़रूर बताना आप लोग। अब चलते हैं अरे भाई अभी के तो साथ एक खेलेंगे, बंदा अगर टाइम सामने से मिला निकल तो के अभी गया वॉर में डायरेक्ट तो मेरे। ज़रूर खेलेंगे उसके साथ। तो हाँ चलिए यार, बीच बाय की बाय। मारी सुन गई यार कसम से।